बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम डॉक्टर अख्तर, वर्किंग एज चेस्ट एंड मेडिकल स्पेशलिस्ट इन बुरेवाला एंड सीसावतनी। टॉपिक ऑफ डिस्कशन है हमारा कि खांसी क्यों होती है, क्या वजूहात हैं, क्या परहेज़ करना चाहिए, और ये इस सिलसिले की चौथी वीडियो है। इसमें बात करूंगा कि खट्टी चीज़ें वो कितना प्रॉब्लम करती हैं और उनको इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं। तो इसका अगर जवाब मांगा जाए तो डेफिनेटली खट्टी चीज़ें जो है वो खांसी ज़्यादा करती हैं, इनका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अब इसमें अगला क्वेश्चन ये होता है कि कौन कौन सी चीज़ें, उसमें आमतौर पर अचार है जो बहुत ज़्यादा खट्टा होता है। इसके अलावा बहुत सारे फ्रूट्स हैं जो खट्टे होते हैं, वो इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें रेडीमेड मिल जाती हैं, वो इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए कि उससे प्रॉब्लम होता है, वो खट्टी होती हैं। अब दूसरी इसमें बात होती है कि क्वेश्चन आमतौर पर पेशेंट करता है, ये लॉजिकल क्यों होता है ऐसा, मतलब दिमाग में क्वेश्चन आता है कि क्यों इस्तेमाल नहीं कर सकते, बाकी अगर फ्रूट इस्तेमाल कर सकते हैं तो खट्टे क्यों नहीं कर सकते। उसका जवाब ये है कि जो खट्टी चीज़ें हैं वो एसिडिक होती हैं यूजुअली, तो वो क्या करती हैं, एक ये लॉजिकल जवाब है, वो पीएच कम कर देती हैं गले के अंदर। अब पीएच कम होने से क्या होता है, बहुत सारे बैक्टीरिया चूँकि कुदरती तौर पर हमारे गले में मौजूद हैं, एक उनका फ्लोरा मौजूद है, तो वो बैक्टीरिया ग्रो करते हैं। उन बैक्टीरिया के ग्रो करने की वजह से यहाँ पे इन्फेक्शन होता है, और जब इन्फेक्शन होता है, गला ख़राब होता है, तो कहीं ना कहीं डेफिनेटली वो नीचे सांस की नालियों को अफेक्ट करता है, उसकी वजह से आपको खांसी के अटैक्स आते हैं। अब इसमें इसका अगर ब्रीफली आफर में बात की जाए तो आपको अगर खांसी है तो आपने खट्टी चीज़ों से लाजमी परहेज़ करना है, और उनमें सर फहरिस्त अचार है, कुछ फ्रूट्स हैं, और बाकी चीज़ें रेडीमेड होती हैं। इसके अलावा आप हर चीज़ खा सकते हैं। अब कुछ लोग विदाउट किसी लॉजिक के बहुत सारी चीज़ें परहेज़ करते हैं, जिस तरह फ्रूट वगैरह कोई भी नहीं खाते, तो उसमें उसकी कोई लॉजिक नहीं। आप सारी चीज़ें खाएं, जस्ट आपने कोशिश करनी है जो बहुत ज़्यादा खट्टी हैं। फॉर एग्जांपल जिस तरह हम अंगूर की बात कर लें, तो वो अगर मीठे अंगूर हैं आप बिल्कुल इस्तेमाल करेंगे, उसमें ये नहीं कि अंगूर बिल्कुल, हाँ अगर वो खट्टे हैं तो आप उससे परहेज़ करें। हम बात कर लें माल्टे की, फॉर एग्जांपल अगर वो बिल्कुल मीठा है, आप किसी ने चेक किया तो आप बिल्कुल इस्तेमाल करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर खट्टा है तो आप उससे परहेज़ करें, वो आपको खांसी करेगा। तो आपने कमेंट्स में नीचे ये बताना है कि कभी आपको खांसी हुई और आपने इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल की हैं। इसके अलावा और कोई क्वेश्चन है तो मोस्ट वेलकम, आप नीचे कमेंट्स में लिखें, मैं कोशिश करूँगा कि आपको रिप्लाई करूँ। अल्लाह ताला आपको और आपके घर वालों को आमीन नासर हो। अल्लाह हाफिज़।